चलते हैं, लेट्स गो। नहीं कोई और अच्छा, बेसिकली वेटिंग। मैं पकड़ लेती हूँ, आज मैं बात करती हूँ। आई लव यू गाइस। हाय, हेलो एवरीबॉडी। यू वाला बर्गर खाती हूँ, बता दो। सादा नहीं, माइनस के डबल इधर गिरा था। नो नेवर। Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. The intro video I recorded got deleted, so yeah, today's vlog is all about Barish, Karachi street food. बाकी बातें vlog में, let's go. Hi. I'm basically waiting for ईमान और जमीला क्योंकि वो लोग मुझे कॉल करेंगे, then इन गेट तक जाऊँगी। क्या हुआ वरीशे? आरिश के साथ, then they will pick me from there क्योंकि अंदर नहीं आ सकता, अंदर बहुत ज़्यादा भी देर भी हो जाएगी। That's the plan. Let me show you guys the view. बना दे। एक साइड से वीडियो होना चाहिए, वो मैंने ऊपर से दिखा रही है, नीचे से पदीशे नहीं आती। Flower to all of my subscribers. I love you guys. Meanwhile, I'm waiting for them. I really want to thank you for the 400 views in my last vlog because I was not expecting it. मैंने just randomly post करा था और मैंने 4 months तक देखे भी नहीं थे. Yesterday I was like हाँ देखती हूँ क्या है. When I saw I was like bro, it's a really big deal. At least for me, I don't know. आप में से कौन बोलेगा क्या 4? I know video was shaky but it's just my big क्या 400 है, but मेरे लिए they are really huge. So yeah. लोगों का वेट करते करते मैंने मम्मा के साथ मूवी देखी, लोग आ गए। सो यार चलते हैं, लेट्स गो। अपना फ़ोन मुझे मोस्ट प्रोबेबली बैग में रखना पड़ेगा बिकॉज अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही है, ना आई कैन रिस्क। 2000 years later. Hello everybody. The weather is so good. और 50 रुपया कट ओवर एक्टिंग के वजह। So pleasing, so I just love this weather. मतलब जब बारिश रुक जाए। Look at this view. Like, you know what? I swear ये लोग इतना लेट हो रहे हैं, अभी तक नहीं आए। नहीं कोई और अच्छा लगा। मेहरानी लगा। एम्बिशन में खड़े होने गुलिस्तान। नंटे वाला बर्गर खाती हूँ, बता दो। नहीं अपनी ब्लॉग उनका खड्डा हो गया उधर, देखो। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। बचपन के दोस्त नहीं है तुम्हारे, बचपन के दोस्त बोलो। मेरे काफी दोस्त हैं। खैर खट्टा सादा खट्टे मीठे हुआ है। एक और बनाओ अच्छी सी। ये लोग जा रहे हैं सब मैं यहाँ पे नहीं। वैसे उन वहाँ जो बच्चे बैठे हुए थे ना, और तुम्हें इतना डिफरेंस नहीं लग रहा है अभी? मेरी लिटरली ये हालत इतनी ख़राब हो गई है बिकॉज इन लोग ने इतनी देर लगाई, तो मैं लोग के कॉलेज के आ जाऊँ सब लाइक हाँ मुझसे भी बुरा हो रहा है अभी तो इतना। हंस क्या रहे हो तुम? हंसी आ रही तो हंसोगे तो कुछ क्या सुनगा क्या? क्यों तुमसे कुछ क्या सुनगा क्या? बलोची में कुछ बोलो। क्या बोलूँ? कुछ तो बोलो। क्या बोलूँ? बलोची में बोलो। नहीं बोलूँ क्या? नहीं कितनी चीज़ें एक साथ जाने जितनी ये मज़े का होता है उतना ही गंदा भी होता है। ये नीचे देखो नए चीज़ें धोते हैं सही से। हाँ बट चीज़ें मैं पकड़ लेती हूँ, आज मैं बात करती हूँ। सही क्या है? नहीं मैं तो लॉकर लगाई हूँ। मैं इनका हर काम करता हूँ, उनका मोबाइल भी आज मैंने चार्ज पे लगाया हूँ। मैडम को देखो मेरा मोबाइल का लाइव ज्वाइन करें जल्दी से। बनाना भी कि भाई लाइव अब इसके उठे क्या अबे यार कल नहीं स्टॉप कर दिया। वापस आओ। कुछ ज़्यादा ही तारीफ कर दी थी स्ट्रीट क्योंकि उन्होंने मेरे ऊपर ही गिरा दी। हੱਸਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ।
वो साफ कर लिया उसके बाद मेरा गोलगप्पा टूट गया जितने भाई ने उसके डबल इधर गिरा था। हाँ तो सेम है ये दोनों। तो lot of flies. I hate flies. I just hate them. I find them very ew. Like mosquitoes I can bear, but flies, no, never.